The Supreme Court on Friday stayed a decision of the Allahabad High Court which had struck down the Uttar Pradesh Board of Madrasa Education Act 2004, citing it as unconstitutional and violative of the principles of secularism. The bench, headed by Chief Justice of India D.Y. Chandrachud, observed that the Allahabad High Court misconstrued the provision of the law in its March 22 order and the view taken by it was prima facie not correct. Issuing a notice, the bench asked the centre, Uttar Pradesh government and other respondents to file their counter affidavits by May 31st. The matter has been listed for further hearing in the second week of July 2024. ये हम लोग सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले का खैर मकदम करते हैं, वेलकम करते हैं, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने इलाहाबाद हाई कोर्ट के 22 मार्च के जजमेंट, जिसमें कि उत्तर प्रदेश मदरसा एजुकेशन एक्ट पर रोक लगाई थी, उस पर जो स्टे हुआ है उसका हम लोग वेलकम करते हैं। और जाहिर सी बात है कि यूपी में इस मदरसा बोर्ड के तहत 17 लाख स्टूडेंट्स तकरीबन तालीम हासिल कर रहे हैं और हज़ारों की तादाद में टीचर्स और दूसरे स्टाफ हैं। उन सब के फ्यूचर पर एक बड़ा क्वेश्चन मार्क लग गया था, जिससे कि लोगों में बहुत ज़्यादा बेचैनी थी। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने आज जो इस पर स्टे दे दिया है, इससे लोगों में बहुत ही खुशी और मसरत की लहर दौड़ गई है और हम लोगों को पूरी उम्मीद है कि जिस तरीके से यहाँ मदारिस में तालीम दी जा रही थी, वो तालीम इंशाअल्लाह फिर से शुरू की जाएगी। यूपी सरकार को नोटिस भी जारी किया है? ये एक जाहिर सी बात, एक जुडिशियल प्रोसेस है, उस पर अपना यूपी गवर्नमेंट जवाब आगे दाखिल करेगी। लेकिन बहरहाल जितना भी जो भी आज का डेवलपमेंट है वो एक बहुत ही पॉजिटिव डेवलपमेंट है और एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ आवर कंट्री हम सबको अपने बच्चों को अपने मुताबिक आला से आला तालीम देने का हक़ और इख्तियार है। और ऑलरेडी आर्टिकल 30 ने तमाम माइनॉरिटीज़ को ये हक़ दिया है कि वो अपने एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन इस्टेब्लिश कर सकते हैं, उनको रन कर सकते हैं। इन तमाम बातों के मद्देनज़र सुप्रीम कोर्ट का इस फैसला हम ये समझते हैं एक तारीखी और एक हिस्टोरिकल फैसला। As per reports, the High Court had asked the state government to take steps to accommodate madrasa students in regular schools, adding that if required, new schools would be established to ensure that children between the ages of 6 to 14 years are not left without admission in duly recognized institutions.